Yo, what's up guys? You're watching this video after my NEET examination and अभी हम लोग जाएंगे थोड़ा सा प्री नीट देने. So let me tell you what is happening in this video. So this vlog is all about my pre-NEET examination and my crash out vlog. NEET is in 2 days. What the fuck? सांस नहीं आ रही. ये सब नौटंकी है. I'm very much chill. अभी तो आई एम सिटिंग अलोन एंड मैं मॉक टेस्ट देकर आई. इट वाज लाइक अ प्री नीट एंड परसों नीट का एग्जामिनेशन है. वी विल गिव दैट. आई नो पीपल आर सीइंग मी बट हु केयर. जस्ट डोंट केयर. ये पेपर है, इसको मैं गंगा जी में बहा देती हूँ थोड़ा सा, या फिर एक एक फाड़ के बहा देती हूँ, क्योंकि बायोलॉजी वॉज सो गुड. इट वॉज सेफ किस, बट फिजिक्स वॉज लाइक आई कांट डू इट. Perks of living in Varanasi. If you're a student, it's like you can't study that much or like BHU है मोस्टली बनारस में. ऐसे बनारस में तो कुछ है नहीं, मतलब in the sense पढ़ाई के लिए. But if you are an aspirant, then you can come here. It's a very good place, very beautiful place, but at specific time. क्योंकि जुलाई में तो यहाँ पे बारिश नहीं रहेगी, फिर पूरा बाहर आ जाएगा तो मैं घाट पे नहीं आ सकती. एंड पीक टाइम होता है दिसंबर एंड ऑल दैट. आई एम गेटिंग ऑकवर्ड. लेट मी शो यू माय बैकग्राउंड. दिस इज़ द नीट एग्जामिनेशन डे एंड अभी मेरी शक्ल देख के ऐसा लग रहा होगा कि कोई 10-12 चाटा खींच के मारा है सीधे. तार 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 तार. टुडे इज द डे. इट्स द डे. हाय. See my OTD? This is a plain t-shirt with this jacket which is having no pocket. It's like my gym wear kind of thing, but let's do skincare because there's so much hot outside and बारिश हो जाएगी I think so. अगर नहीं भी हुई तो लोगों की आंखों से हो जाएगी बारिश पेपर देखने के बाद. This is a serum and भाई जो पीछे stacks दिख रहे होंगे बुक्स के, अच्छे से नहीं दिख रहे हैं. मेरे बेड में पूरा पाउडर हो रखा है सीट. This is the last time I'm seeing it and I'm studying 11th 12th NCERT science for my NEET examination for the preparation. This is the last time. बस अगर मिल गया कुछ तो ठीक बात है, but I'm not sitting in this NEET examination again after 2026. This is the last time. I have decided it. It's the final decision. थोड़ा सा दुख हो रहा है कि नीट छोड़ना पड़ेगा. आदत हो गई थी. इट्स लाइक आवाज़ आ रही होगी कि नहीं आ रही होगी. मैं तो दूर तक माइक रखी थी. सनस्क्रीन लगा लो क्योंकि बहुत बहुत ज़्यादा गर्मी है बाहर. हाथ पे भी लगाना ज़रूरी ही है. बाहर खड़ा करते हैं, बहुत ज़्यादा बाहर खड़ा करते हैं. वही है बात. देखो ड्रॉप ईयर मेरे को बहुत कुछ सिखा दिया. ये ड्रॉप तो मेरे को बहुत कुछ सिखाता है. लोग बोलते हैं कि ड्रॉप में कुछ सिखाता नहीं है, बट सिखाता है, बहुत कुछ सिखाता है. मेरे को सिखा दिया कैसे पढ़ाई करते हैं. एज लाइक हाउ टू बी कंसिस्टेंट. कैसे पढ़ाई, मेरे को पढ़ाई करने की आदत लग चुकी है. दैट्स द गुड पॉइंट दैट आई हैव लर्न इन दिस ड्रॉप ईयर. एंड ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखनी चाहिए. अपने कंपनी को एंजॉय करो तुम.
go on solo dates. मत सोचो इतना कि तुम्हारे लिए सब लोग आएगा, नहीं आता है कोई. At the end, it's just you. It's just you. It's just you. This is the whole point. And मैं जा रही हूँ मीट देने. सेंटर उतना दूर नहीं पड़ रहा. It's only 5 kilometers, 6 kilometers दूर होंगे. And I'm going. Bye. I'm proud, Asta, that you studied. You gave your 100%. You know that. Meet you after my NEET examination. अभी थोड़ा सा बकचोदी करते हुए जाऊँगी मैं. सूजी आके फिर भी लड़कियों को ऐसे मैं निहारूं. Fuck is wrong with my health. My immune system knows कि मैं कुछ स्ट्रेसफुल एग्ज़ाम देने जाने वाली हूँ, एंड वो मेरे को चीख दे देता है जब भी मैं ऐसी हालत में रहती हूँ. जब भी मेरा मैथ्स का पेपर होता था मेरी तबीयत ख़राब हो जाती थी. अब मेरा नीट का पेपर है, एंड पिछले साल भी मम्मी ऊपर है. ऊपर बोलो मम्मी को. इट्स लाइक डेजा शू होता है मेरे को. पिछले साल भी ऐसे ही सेम हालत हुई थी. फिर मैंने कैंट से मेडिसिन लिया था, एंड मेरे को इतना गंदा नींद आने लगा था. मैं हाफ डोज लेके गई थी, एंड बस मेरे को वो रुमाल लेके जाने दे. What the fuck? This is my center. Reach that center. Anxiety kicking. मैं भी अंदर नहीं जाऊँगी, थोड़ी देर बाद जाऊँगी अंदर. What's in my bag करूँ क्या? ये फ्रूट क्या है इसमें? एक चॉकलेट. पानी का बोतल भी ले जाना है. पानी का बोतल भी ले जाएंगे. अब मैं जा रही हूँ. I'm looking wholly chopped after NEET. What to do? It's kind of school year or whatever. क्या होगा मेरे को? कितने क्वेश्चन छोड़िए. टाइम कम था मेरे पास. देखो ये अच्छा है, ये वाला टॉप सी देखो, ये बहुत अच्छा लगा. मेरे को तो ये तो छोटू सा अच्छा लग रहा था. यार मैं कैमरा एंगल चेंज करूँ क्या? ब्लॉगिंग काइंड ऑफ. क्या हो रहा है? सुनाई क्या ना? क्या हो रहा है? कुछ नहीं, बस रिव्यू दे रही थी. भाई मैं बहुत देर से देख रही हूँ. क्या रही है? नहीं, इट्स काइंड ऑफ जर्नलिंग वीडियो, जर्नलिंग काइंड ऑफ थिंग. हाँ, यूट्यूब. हाँ, इनकमिंग होती होगी यूट्यूब से. अभी नूब स्टार्टिंग फेज है. स्टार्टिंग है. हाँ, चलो बेस्ट ऑफ लक. थैंक यू.